तस्वीर देखिए किस तरीके से लोग इस पानी से निकलकर आ रहे हैं। कहाँ से आ रहे हैं आप लोग? हम लोग कृष्णानगर से आए थे, ड्यूटी जा रहे थे। पानी के प्रॉब्लम से वापस जाना पड़ रहा है, गाड़ी फंस गई है हमारी। है आराम आराम से जाइए। कहाँ जा रहे हैं आप? आराम से जा रहे हैं। हाँ बिल्कुल आराम से चलिए। आप कहाँ जा रहे हैं? छोड़ दो, कृष्णानगर जा रहे हैं। कृष्णानगर जा रहे हैं। देखिए ये बुजुर्ग हैं और बड़ी मुश्किल के साथ ही उधर की तरफ इस पानी को पार कर रहे हैं। आपको तस्वीर दिखाऊंगा कि किस तरीके से पीछे आरटीवी की जो बस है वो पानी में दिल्ली में डूब गई है और ये इलाका पूरी तरीके से जल में डूबा हुआ नजर आएगा। लोग तैरते हुए अपने आप को बाहर निकालने के लिए मजबूर है। वो आपको मैं सामने और तस्वीर दिखाऊंगा कि किस तरीके से लोगों के सामने मजबूरी है कि वो कैसे यहां से बाहर निकलें। और ये पूरा इलाका अगर आप समझेंगे तो लाल किला, आगे विधानसभा और साथ में आगे राजनिवास और इस पूरे इलाके को जोड़ता है जहां से दिल्ली यूनिवर्सिटी, विधानसभा, ये तमाम चीजें जाती हैं। और यमुना का लेवल लगातार बढ़ता जा रहा है। बीच में इस फंसी हुई बस को आप देख सकते हैं कि कैसे वो बस फंसी हुई है और अब उसमें से लोग निकल कर बाहर आ रहे हैं। काफी देर तक इन लोगों ने इंतजार किया कि कैसे ही बस आगे बढ़े, लेकिन जब बस आगे नहीं बढ़ पाई तब ये लोग बाहर निकले हैं और बड़ी मुश्किल के साथ आप तस्वीर देख रहे हैं कि कैसे ये लोग बाहर निकलते हुए आ रहे हैं। ये तस्वीरें हैं दिल्ली की यमुना की कि किस तरीके से यमुना का पानी लगातार बढ़ रहा है। आप भी इसी बस में थे क्या? आप कहां से आ रहे हैं? पंप पे थे। पंप चल नहीं रहा है क्या? नहीं, बंद हो गया, पानी भर गया। कितना पानी भर गया पंप में? आधे से ज्यादा हो गया, इसलिए पंप नहीं चल रहा है। पंप नहीं चल रहा, इसलिए पानी बढ़ता जा रहा है। बढ़ता जा रहा है। चलिए, पीछे जो पंप था वो पानी में डूब चुका है। यही वजह है कि अब उससे पानी निकल नहीं रहा है और ये रास्ता पूरी तरीके से बंद होने का मतलब ये है कि दिल्ली का एक हिस्सा पूरी तरीके से कटा हुआ है। यानी कि आप विधानसभा, दिल्ली यूनिवर्सिटी, राजनिवास की तरफ, सिविल लाइन की तरफ अब जा नहीं सकते। ये पूरा रास्ता डूब चुका है। और इसके अलावा ऐसे ही तमाम उन रास्तों की तस्वीरें हैं जो हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, जो दिल्ली से इस समय पानी की वजह से कट गई हैं। वीडियो जर्नलिस्ट अंकित के साथ पुलकित नागर, टाइम्स नाउ, नव भारत।